स्ट्रीट डॉग की लाइफ आपको दिखाती हूँ मैं। और ये देख लीजिए, कूड़े वाला है। कूड़े वाला कूड़े में से कूड़ा छांट करके स्ट्रीट डॉग को देगा और फिर वो अपना पेट भरेंगे। आप इनकी लाइफ को देखिए और अपने बच्चों को दिखाइए कि इनकी लाइफ कितनी ज़्यादा क्रिटिकल होती है। मैं स्ट्रीट डॉग की लाइफ को आपको दिखाती हूँ, तो प्लीज़ इस चीज़ पे थोड़ा फोकस कीजिए। मुझे बर्बाद आप ही लोगों ने किया है। आप में से 90% लोग ऐसे हैं जो वीडियो को देखते हैं, ज़रा सा देखते हैं और स्किप कर देते हैं और चले जाते हैं। अगर आप लोगों ने मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब किया होता तो आज मेरा चैनल ग्रो कर चुका होता और मुझे गोल्डन बटन मिल चुका होता, लेकिन आप लोगों ने मुझे बर्बाद कर दिया। मैं हमेशा ओरिजिनल और यूनिक वीडियो देती हूँ। सेटिंग करनी मुझे नहीं आती, थंबनेल वगैरह मैं नहीं लगा पाती हूँ, लेकिन फिर भी मैं वीडियो आपको ओरिजिनल देती हूँ। इसी वजह से मेरे जो वीडियो हैं वो पीछे रह जाते हैं, डाउन हो जाते हैं। एल्गोरिथम और जो यूट्यूब का जो सिस्टम है वो सारा का सारा सिस्टम मुझे नहीं मालूम। सेटिंग कैसे करते हैं, थंबनेल कैसे लगाते हैं और डिस्क्रिप्शंस में क्या लिखना है, मुझे इतना नॉलेज नहीं है। लेकिन आप लोगों को समझ में आ रहा है वीडियो में मैं क्या दिखा रही हूँ। लेकिन फिर भी आप लोगों के अंदर इतना जिगरा नहीं है, इतना आपका दिल छोटा है कि आप लोग लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हो। ये देखिए, कल्लू है और मैक्स बेटी। हमारे जितने भी आसपास स्ट्रीट डॉग हैं उन सब की लाइफ कितनी ज़्यादा क्रिटिकल है। कूड़े वाले के पीछे पूरा दिन, जब तक कूड़े वाला पूरी कॉलोनी में घूमेगा तब तक ये लोग उसके साथ साथ घूमेंगे, साथ साथ चलेंगे और जो वो कूड़े वाला देगा वो ये खाएंगे, कंज्यूम करेंगे। कूड़े वाला इनको कूड़े में से छांट के खाना देता है और ये वो खाना खाते हैं। और ऐसे ही पूरी दुनिया में, दिल्ली में यही सब होता है। कूड़े वाले के पीछे पीछे स्ट्रीट डॉग भागता है। अगर आप लोग अपने बच्चों को ये दिखाएंगे तो उनको इस चीज़ से प्रेरणा मिलेगी कि खाने को वेस्ट ना करें। होटल में, रेस्टोरेंट में, कैफ़े में बहुत सारा फूड, चीज़, पनीर, नॉन वेज, बहुत सारा फूड वेस्ट किया जाता है। वेस्ट करते हैं लोग फूड को, लेकिन वो देंगे नहीं। बहुत गलत बात है। प्लीज़ अपने बच्चों को ये वीडियो ज़रूर दिखाएं और उनकी हालत पे तरस खाएं। मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बने रहे हमेशा कांटों वाली चादर। मैंने अपने चैनल का नाम चेंज किया है, कांटों वाली चादर। प्लीज़, ये देखिए मैक्स आ गया, कल्लू है। देखिए, कूड़े वाले के साथ साथ आएंगे ये लोग, उसी के साथ ही सारा दिन घूमेंगे। कम से कम 4 घंटे, 4 से 5 घंटे कूड़े वाला पूरी कॉलोनी में घूमता है सुबेरे 9 बजे से, और ये लोग दोपहर तक उसके साथ रहते हैं खाने के लिए। खाना ढूंढते हैं कूड़े के अंदर और ये कूड़े वाला खाना खाते हैं। तो प्लीज़ ऐसा ना करें। स्ट्रीट डॉग के लिए आप कुछ कर नहीं सकते तो कम से कम आप इन्हें मारे नहीं। आप पानी गिरा करके, डंडे मार के, पत्थर मार के इनको भगाते हैं। मैंने बहुत सारे वीडियो आपके पास भेजे हैं। 3 साल हो गया मुझे यूट्यूब पर, और मैंने बहुत सारे वीडियो आपके पास दिखाए हैं, यूट्यूब पर दिखाए हैं, इंस्टाग्राम पे दिखाया है। लेकिन आप लोग मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को फॉलो नहीं करते हो, डाउन कर देते हो। आप लोग अगर किसी को खुश नहीं कर सकते तो आप उसे दुखी भी मत करो। मैं तो वैसे ही दुखी हूँ, मुझे और दुखी करके क्या मिलेगा? समझ रहे हो आप? मुझे दुखी को दुखी करने से क्या होगा? दुख ही मिलेगा ना, सुख तो मिलेगा नहीं। नया साल है, 31 तारीख है आज है संडे। तो प्लीज़ इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखें। वीडियो ज़रा सा भी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। धूप नहीं निकली है और अभी पूरा 1-2 महीने तो ऐसे ही रहेगा मौसम आपको देख लीजिए कैसा है। ये देखिए, बिल्कुल भी धूप नहीं है, अंधेरा है, अंधेरा अंधेरा हो रहा है, धूप नहीं निकली है। तो ये देखो कैसे मार रहा है वो उसको, ये देखो बाल्टी से उसको भगा रहा है। और इनको कूड़े में से खाना खाने के लिए भी मार खानी पड़ती है, आप ये समझ रहे हैं? इनको अब्यूज़ किया जाता है, मारा जाता है, कितना इनको हिट किया जाता है। ये आपको समझ में आ रही है बात? ये देखिए, किट्टू की बहन है, ब्लैक एंड वाइट, कल्लू, और किट्टू मौसी है मैक्स की। ये ब्लैक एंड वाइट है। ये देख लीजिए। ज़रा सा भी वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करना। ये देख लीजिए।
किट्टू का वीडियो मैंने अभी आपके पास भेजा था और आप लोगों ने देखा नहीं। आप लोग लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं करते हो, कमेंट नहीं करते हो। यूट्यूब क्या करेगा, मेरे चैनल को डाउन कर देगा। मेरा चैनल डाउन हो जाएगा, मुझे यूट्यूब छोड़ना पड़ेगा आपकी वजह से। आप लोग मेरा चैनल बिल्कुल ही आपने नष्ट कर दिया है, क्योंकि मैं ओरिजिनल वीडियो दिखाती हूँ, सेटिंग मुझे करनी आती नहीं है, तो इस वजह से मेरा चैनल डाउन हो गया है। मुझे नहीं इसमें लिखना आता। ये देखिए, ये रही कल्लू, मेरी प्यारी सी कल्लू है। इतनी प्यारी थी, छोटी सी बच्ची थी ये पहले, और अब ये बड़ी हो गई है। सारे बच्चे, इनकी लाइफ कितनी होती है, 15 साल 20 साल बस। तो इंसान और जानवर की लाइफ इतनी है और इंसान की कितनी है, 60 70 80 90 बस। तो आप लोग अच्छे काम कीजिए, बुरा मत कीजिए। ये देखिए मैक्स आ गया। वो देखो कैसे उसने टांग मारी है, देखा उसने टांग मारी है, देखा कैसे मारा उसने। देखो कैसे मार खानी पड़ती है इनको, देखो मार दिया ना उसने। ये देखो कैसे उनको मार खानी पड़ती है, ज़रा से खाने के लिए कितनी मार पड़ती है। ये देखो मैक्स भी कम नहीं है हमारा। मैक्स कौन सा कम है, बदमाशी करता है। देखो कैसे उसको छेड़ेगा। ये देखो, ये मैक्स है। मैक्स के पास कपड़े हैं, बाकी किसी के पास कपड़े नहीं हैं।